So we will today start with the topic general organic chemistry. In this part we will study about some of the effects like inductive effect, hyperconjugation and mesomeric effect, plus along with that resonance. Mesomeric effect and resonance is almost the same thing. Now the first thing we shall start is inductive effect. Is inductive effect. Teen effect main aapko padhaunga pehle theoretical part. उसके बाद में हम इसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एसिडिटी बेसिसिटी की एक शीट सॉल्व करेंगे, एक इन अफेक्ट्स पे शीट सॉल्व करेंगे एंड फाइनली द पार्ट विल बी कंप्लीट. सो लेट अस डिस्कस अबाउट द इंडक्टिव अफेक्ट. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंडक्टिव अफेक्ट? इंडक्टिव अफेक्ट का मतलब होता है कि जब सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होता है, व्हेन द चार्ज ट्रांसफर टेक्स प्लेस थ्रू सिग्मा बॉन्ड. व्हेन, लिख लें आप लोग पहले, when the transfer of charge takes place through sigma bond, this is inductive effect. एक और definition लिख लें, when the polarity of one bond is transferred to other bond. When the polarity of one bond is transferred to another bond, this is inductive effect. इसको inductive effect बोलते हैं. समझे? For example, take case this carbon has positive charge. Now, the positive charge on carbon will increase the electronegativity of this carbon. Actually, if you see, this carbon is sp2 hybridized. There are three sigma bonds with no lone pair, so it is sp2 hybridized. This is sp3 hybridized carbon, one more sp3 hybridized carbon, and then again sp3 hybridized carbon. Now as you have already read, more the s character, more the electronegativity. If this is sp2 hybridized carbon, iska matlab iski electronegativity jo hogi wo zyada hogi because isme s character zyada hai. S character yadi iske andar dekhoge to s character is 33%, whereas sp3 hybridized carbon ke andar s character hota hai matra 25%. So more the s character, more the electronegativity. Now you see this. This is more electronegative carbon. Also, आपने chemical bonding में पढ़ा हुआ है, यदि किसी atom पर positive charge आएगा तो उसका size जो है वो decrease हो जाएगा because वहां पे screening कम हो जाएगी. Electron के जाने से screening कम होगी, Z effective बढ़ जाएगा और finally जो है atom का size shrink हो जाता है. Now, this is more electronegative element. It will pull the electron density towards itself. ये थोड़ा सा अपने पॉजिटिव चार्ज को कम करने के लिए बगल से सिग्मा बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर विड्रॉ करेगा. यदि आप देखें तो सिग्मा बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं और ये दो इलेक्ट्रॉन, यदि आप मान लें कि पॉजिटिव चार्ज आने से पहले ये दो इलेक्ट्रॉन इधर केंद्र में थे, सेंटर में थे, देवर इक्वली शेयर्ड, अब क्या होगा? क्योंकि इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आया है इसलिए ये बॉन्ड्स इधर से, ये इलेक्ट्रॉन इधर से थोड़े से इस ओर शिफ्ट हो जाएंगे. सो सिंस द इलेक्ट्रॉन हैज शिफ्टेड टुवर्ड्स सी पॉजिटिव, दिस कार्बन विल नाउ बियर सम काइंड ऑफ पॉजिटिव चार्ज. ये वाला कार्बन जो है अब एक पॉजिटिव चार्ज बियर करेगा बिकॉज द सिग्मा बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन हैज शिफ्टेड टुवर्ड्स दिस मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कार्बन. देयरफॉर here we will have del positive charge, but one thing is very clear, it will never have that bigger positive charge as it is here. Yahan pe jitna positive charge hai ye full 1 unit ka positive charge hai kyunki ek electron yahan se gaya hai, uske baad ye positive charge aayega, jabki yahan pe sigma bond ke electrons ka sirf partial displacement hua hai, isliye yahan par jo positive charge hai wo kabhi bhi full positive charge nahi hoga. Full positive charge hua to sigma bond toot jayega, iske upar positive aa jayega aur ye neutralize ho jayega. And that is not going to happen, at least in inductive effect. So, here del positive charge will come. When here del positive charge will come, then
तो ऑब्वियस सी बात है कि ये कार्बन कंपनसेट करने के लिए अपने अपने इलेक्ट्रॉन्स की कमी को ये यहां से इलेक्ट्रॉन्स को खींचना शुरू करेगा. तो इट विल ऑल्सो हैव सम काइंड ऑफ पॉजिटिव चार्ज, बट दिस पॉजिटिव चार्ज विल सर्टेनली बी स्मॉलर देन द पॉजिटिव चार्ज विच इज हेयर और विच इज हेयर. नाउ दिस कार्बन विल ऑल्सो ट्राई टू कंपनसेट द थिंग एंड विल पुल द इलेक्ट्रॉन टूवर्ड्स इट सेल्फ. इट विल ऑल्सो हैव वेरी माइन्यूट अमाउंट ऑफ पॉजिटिव चार्ज आफ्टर थ्री कार्बन. आफ्टर थ्री टू फोर कार्बन द इंडक्टिव अफेक्ट डज नॉट अप्लाई, इट बिकम्स ऑलमोस्ट जीरो. देयरफोर आई कैन से दैट इंडक्टिव अफेक्ट इज डिस्टेंस डिपेंडेंट अफेक्ट. तो आप देखें यहां पर जो चार्ज इस कार्बन पर था वो चार्ज जो है पूरी चेन पर इंड्यूस हो गया है, पूरी चेन पर फैल गया है, पूरी चेन पर ट्रांसफर हो गया है. दिस ट्रांसफर ऑफ द चार्ज विच टेक्स प्लेस थ्रू द सिग्मा बॉन्ड इज कॉल्ड एज इंडक्टिव अफेक्ट, इज कॉल्ड एज इंडक्टिव अफेक्ट. और व्हेन द पोलरिटी ऑफ द बॉन्ड इज ट्रांसफर फ्रॉम वन बॉन्ड टू द अनदर बॉन्ड दिस इज कॉल्ड एज आई अफेक्ट और इंडक्टिव अफेक्ट. ओके, द आई अफेक्ट इज टेकन with respect to the I effect is taken with respect to hydrogen. जैसे देखिए आप दो टाइप के ग्रुप होते हैं, एक प्लस आई ग्रुप होते हैं और एक माइनस आई ग्रुप होते हैं. क्या मतलब है प्लस आई ग्रुप और माइनस आई ग्रुप का, वो बात मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं. जैसे मान लो बेटा ये हाइड्रोकार्बन चेन है, इस हाइड्रोकार्बन चेन में यदि मैं एक हाइड्रोजन को हटा के उसकी जगह Z रख देता हूं, हाइड्रोजन को हटा करके इसकी जगह पे मैं Z रख देता हूं, तो यदि इफ Z इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, इफ Z इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, देन यदि Z इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, देन इट शोज माइनस आई इफेक्ट. तो वो माइनस आई इफेक्ट दिखाता, क्योंकि Z इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, तो वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी Z अपनी ओर पुल करेगा. क्योंकि Z इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर पुल कर रहा है, इसलिए दैट विल शो व्हाट, दैट विल शो माइनस आई अफेक्ट. जब कोई ग्रुप जो हाइड्रोजन की जगह रिप्लेस किया गया है, यदि वो सिस्टम से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, सिस्टम मतलब ये पूरी चेन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर पुल करता है, तो उसको हम बोलते हैं माइनस आई ग्रुप. और यदि इसका रिवर्स हो गया, मतलब इफ जेड इज लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, देन इट शोज प्लस आई इफेक्ट. In this case, Z will be minus I group. Z को मैं minus I group बोलूंगा, जबकि मैं इस केस में Z को will act like plus I group. Z will act like plus I group. तो एक केस में वो माइनस आई ग्रुप की तरह और दूसरे केस में वो प्लस आई ग्रुप की तरह काम करेगा. क्या हो रहा है यहां पे, एक में जेड जो है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सिस्टम की ओर ट्रांसफर कर रहा है और दूसरे में जेड जो है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सिस्टम से बाहर विड्रॉ कर रहा है. जब सिस्टम से कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर खींचेगा तो उसको आप माइनस आई ग्रुप बोलेंगे. ये चीज आगे जाकर के एम अफेक्ट या फिर रेजोनेंस में भी आएगी, जहां पर सिस्टम से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जब अपनी ओर खींच रहा होगा कोई ग्रुप वाया पाई बॉन्ड, तो फिर हम उसको माइनस एम या माइनस आर ग्रुप बोलेंगे. अभी यहां पर सिग्मा बॉन्ड के थ्रू चार्ज का ट्रांसफर हो रहा है,
तो दैट इज एग्जाम्पल ऑफ इंडक्टिव अफेक्ट। जब सिग्मा बॉन्ड के थ्रू पार्शियल चार्ज का ट्रांसफर होगा किसी ग्रुप के द्वारा जो कि एच के द्वारा रिप्लेस किया गया, यदि वो सिस्टम में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देता है तो उसको मैं प्लस आई ग्रुप बोलता हूं, और यदि वो सिस्टम से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बाहर निकालेगा तो मैं उसको माइनस आई ग्रुप बोलूंगा। सो नाउ नोट इट डाउन। नाउ सी, लेट अस डिस्कस फ्यू एग्जांपल्स ऑफ प्लस आई ग्रुप्स एंड विच विल बी अ स्ट्रॉन्गर प्लस आई ग्रुप एंड विच विल बी अ वीकर प्लस आई ग्रुप। एक बात है कि प्लस आई और माइनस आई ग्रुप जो है वो एक्सपेरिमेंटल डाटा के आधार पे लिखे जाते हैं, तो इसलिए आप हरदम जो है सिर्फ इलेक्ट्रोनेगेटिव की वैल्यू देख करके माइनस आई इफेक्ट को नहीं देख पाओगे, एटलीस्ट कैलकुलेट तो नहीं कर पाओगे इन केस ऑफ माइनस आई ग्रुप, क्योंकि प्लस आई ग्रुप बहुत लिमिटेड है, तो इसलिए मेन प्रॉब्लम आपको जो आएगी कंपेरिजन वो आती है माइनस आई में। बट अभी तक जो क्वेश्चन का पैटर्न है उस क्वेश्चन के पैटर्न में कभी भी लिस्ट के आधार पे क्वेश्चंस नहीं पूछे गए, दे हैव एनफ एरिया टू आस्क द क्वेश्चंस, तो रटने वाले क्वेश्चन वैसे भी जेई में नहीं आते। इस साल के भी पेपर आप देखो तो सभी क्वेश्चन जो है वो कंसेप्ट पे आधारित है ना कि फैक्ट्स पे आधारित है। नाउ सी दिस, हम बात करें प्लस आई ग्रुप्स की। प्लस आई ग्रुप मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है थोड़ी देर पहले कि जो सिस्टम में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे, एच की जगह रिप्लेस किया और सिस्टम के अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे रहा है उसको मैंने प्लस आई ग्रुप बोला है। मैं एक एग्जांपल देके आपको बताता हूं। फॉर एग्जांपल मैं ओ नेगेटिव को ले लूं, इट विल एक्ट लाइक अ प्लस आई ग्रुप। अब आपके दिमाग पे सवाल ये हो सकता है कि व्हाई शुड ओ नेगेटिव एक्ट लाइक प्लस आई ग्रुप व्हेन ओ नेगेटिव मतलब ओ ऑक्सीजन इज इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। तो दिमाग पे जा सकता है कि हाइड्रोजन इज लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव देन ऑक्सीजन, सो ऑब्वियसली हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिव 2.1 होती है, ऑक्सीजन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिव है दैट इज 3.5, बट ओ नेगेटिव की जो इलेक्ट्रोनेगेटिव है दैट इज नॉट 3.5, देयर इज अ मार्क डिफरेंस बिटवीन ओ नेगेटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव एंड ओ सिर्फ ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिव और ओ नेगेटिव की इलेक्ट्रोनेगेटिव में एक बड़ा अंतर होता है। नाउ एक लॉजिकल बात सोचते हैं, कोई भी एटम जिस पर की नेगेटिव चार्ज है वो एटम क्या कोशिश करेगा, वो एटम सदैव कोशिश करेगा कि नेगेटिव चार्ज को अपने से दूर धक्का दे। तो ओ नेगेटिव बियरिंग अ फुल नेगेटिव चार्ज will try to push the electron into the system so that it gets stabilized. जिससे कि वो stabilize हो जाए तो वो obviously इसको क्या करेगा, electron density को यहाँ पर ढोलने की कोशिश करेगा into the system. But again, I will tell you that it is an experimental fact. मतलब आप हरदम इस चीज को, यदि मान लो यहाँ पे del negative charge होता तो आप ये नहीं कह सकते हर केस में जाकर के कि प्लस आई की तरह काम कर रहा है माइनस आई की तरह काम कर रहा है, क्योंकि यदि OH लगाओगे तो एच से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यदि वो विड्रॉ कर रहा है ऑक्सीजन तो इट विल हैव सम काइंड ऑफ डेल नेगेटिव चार्ज, बट इन दैट केस यू विल नॉट से दैट OH बिहेव्स लाइक अ प्लस आई ग्रुप। तो जब तक फुल यूनिट नेगेटिव चार्ज ना हो तब तक आप अपनी मर्जी से ये मत लगाना कि इट इज एक्टिंग लाइक प्लस आई ग्रुप। प्लस आई ग्रुप कब लगाएंगे आप, जब आपको एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर फुल नेगेटिव चार्ज मिल जाए। देखिए आप ओ नेगेटिव यहां पे दिया हुआ है, ओ नेगेटिव विल सर्टेनली विल लाइक टू पुश द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी टुवर्ड्स द सिस्टम, इट विल एक्ट लाइक प्लस आई ग्रुप। अब एक एग्जांपल यदि मैं लूं तो कि ओ नेगेटिव बेहतर प्लस आई ग्रुप है, या अभी मैं आपको लिस्ट बता दूंगा। यदि मान लो कल के दिन किसी ने लिया ओ नेगेटिव दे दिया आपको और एस नेगेटिव दे दिया, एसी नेगेटिव दे दिया, TE नेगेटिव दे दिया और बोला कौन बेहतर प्लस आई ग्रुप की तरह काम करेगा, तो ऑब्वियसली TE नेगेटिव विल बी अ बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर्ड टू द ओ नेगेटिव, बिकॉज द इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑफ ऑक्सीजन इज मोर, हियर द फैक्टर ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव विल बी मोर डोमिनेटिंग फैक्टर, देयरफॉर TE नेगेटिव विल बी अ बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर्ड टू द ओ नेगेटिव। एक और चीज हो सकती थी, यदि मैं यहां पर ओ नेगेटिव ले लेता और वैलेंसी लगा दिया मैंने और इधर मैं एन एच नेगेटिव ले लेता हूं और यहां पे वैलेंसी लगा देता हूं, मतलब इसका मतलब ये ओ नेगेटिव इनटू द सिस्टम, ये सिस्टम के अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जोड़ रहा है और ये एन एच नेगेटिव ये भी सिस्टम के अंदर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भेज रहा है, इट इज सेंडिंग द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी टूवर्ड्स द सिस्टम। यदि ये सिस्टम है तो, यदि ये सिस्टम है तो ओ नेगेटिव क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर कर रहा है कार्बन की ओर, इट इज बिहेविंग लाइक अ प्लस आई ग्रुप, दिस इज ऑल्सो बिहेविंग लाइक अ प्लस आई ग्रुप, क्योंकि ये भी सिस्टम में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर कर रहा है। नाउ यू थिंक दैट
which will act like better plus I group. Now if you think, nitrogen is less electronegative when compared to the oxygen, and both bearing the negative charge, nitrogen will certainly have a more tendency to give the electron. नाइट्रोजन जो है अधिक इलेक्ट्रो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है. नाइट्रोजन पर जब नेगेटिव चार्ज आएगा तो उसकी इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने की पावर ओ नेगेटिव की तुलना में सदैव ज्यादा होगी. देयरफॉर एन नेगेटिव विल बिहेव लाइक अ बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर्ड टू द ओ नेगेटिव. वी कैन टेक सम मोर एग्जांपल्स. फॉर एग्जांपल टेक केस ऑफ ओ नेगेटिव एंड कंपेयर दिस विद CH3 सी डबल बॉन्ड ओ O नेगेटिव. नाउ यहां से मैं वैलेंसी लगा रहा हूं यहां पे, मतलब ये साइट है जहां से हाइड्रोकार्बन चेन जुड़ी होगी. सो नाउ इफ आई एम कंपेयरिंग दिस टू थिंग्स, ये सिस्टम की ओर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भेज रहा है, ये भी सिस्टम की ओर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भेज रहा है, बट ये बेटर ग्रुप है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देने वाला, ये बेटर प्लस आई ग्रुप है व्हेन कंपेयर टू दिस वन. कारण क्या है इसका, यहां पे बेटा ये इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप लगा हुआ है, ये सी का बॉन्ड पाई बॉन्ड इधर मूव कर जाएगा, यहां डेल नेगेटिव चार्ज होगा, यहां पॉजिटिव चार्ज होगा, ये पॉजिटिव चार्ज इस लोन पेयर को अपनी ओर विड्रॉ करने की कोशिश करेगा. इनफैक्ट अभी मैं आपको रेजोनेंस सिखाऊंगा, तो ये क्या करेगा, इधर से इधर और इधर से इधर रेजोनेंस पे डांस करेगा. देयरफॉर ये लोन पेयर डोनेशन के लिए कम अवेलेबल होगा. ये जो नेगेटिव चार्ज इधर फुल नेगेटिव चार्ज दिख रहा है, वो फुल ना होकर हाफ नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, क्योंकि रेजोनेंस के कारण कभी ये इधर है तो कभी ये नेगेटिव चार्ज इधर है, तो दोनों पर डिवाइड हो रहा है. इसका मतलब एक के ऊपर नेगेटिव चार्ज बाय 2 हो जाएगा, मतलब आधा आधा चार्ज दोनों पर ट्रांसफर हो जाएगा. देयरफॉर इसकी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की पावर जो है रिलेटिवली कम हो जाएगी. तो दिस विल एक्ट एज लेस बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर टू दिस वन. बट ये है बहुत मजेदार, कारण ये है कि इस कार्बोनिल ग्रुप देख करके कई लोगों की हिम्मत नहीं पड़ेगी कई बार कि इसको हम प्लस आई ग्रुप बोले या ना बोले, क्योंकि कार्बोनिल ग्रुप स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है. बट नोट करने की बात यहां पे ये है कि अटैचमेंट ओ नेगेटिव वाले साइड से है, ना कि कार्बोनिल वाले साइड से. यदि मान लो आपने सिस्टम में ये ग्रुप ऐड किया होता और ये सिस्टम था, मान लो ये सिस्टम है और आपने सीओ ग्रुप यहां पे ऐड किया, इधर मैं CH3 लगा देता हूं, सर्टेनली बेटा ये वाला ग्रुप इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर खींचेगा, क्योंकि ये ऊपर गया, इस पे क्या आया, डेल पॉजिटिव चार्ज आया, देयरफॉर इट विल बिहेव लाइक माइनस आई ग्रुप. नाउ देखें, जैसे मिथाइल ग्रुप, यदि मान ले बेटा चेन से हाइड्रोजन हटा के मिथाइल ग्रुप लगा दिया गया है, तो मिथाइल ग्रुप एक्ट्स लाइक ए प्लस आई ग्रुप. इसका जो प्रोबेबल कारण देते हैं, क्योंकि जनरली जो है आपको लग सकता है कार्बन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिव 2.5 होती है, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिव 2.1 होती है, तो आपको निश्चित रूप से ये लग सकता है कि CH3 विल एक्ट लाइक ए रादर इट विल एक्ट लाइक अ माइनस आई ग्रुप, नॉट लाइक ए प्लस आई ग्रुप. सही, आप देखें थोड़ा डेप्थ में बढ़ के, तो ये बात कुछ अच्छे लेवल की किताबें ये लिखती हैं कि अनसैचुरेटेड सिस्टम में ही मिथाइल ग्रुप एक्चुअली कायदे से प्लस आई ग्रुप की तरह काम करता है. सैचुरेटेड सिस्टम में मिथाइल ग्रुप बहुत अच्छा प्लस आई ग्रुप की तरह काम नहीं करता. मैं आपको मतलब बताऊंगा इन दोनों चीजों के, सैचुरेटेड सिस्टम और अनसैचुरेटेड सिस्टम के, बट मैं आपको प्रोबेबल रीजन दे रहा हूं. मैंने आपको पहले ही बोला ये एक्सपेरिमेंटल डाटा है, फिर भी मैं आपको एक प्रोबेबल रीजन देने की कोशिश करता हूं कि क्यों मिथाइल ग्रुप जो है वो पॉजिटिव आई ग्रुप की तरह एक्ट कर रहा है. यदि बेटा मैं इधर एक सिस्टम बना दूं, ये एक सिस्टम हो गया, इस सिस्टम में इधर हाइड्रोजन लगा हुआ था, मैंने इस हाइड्रोजन को हटाया और इसकी जगह CH3 बना. नाउ सी दिस, क्या होगा यहां पे, यहां पर ये कार्बन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तीनों जगह से अपनी ओर पुल कर रहा, देयरफॉर इट विल बियर अ डेल नेगेटिव चार्ज एंड दिस डेल नेगेटिव चार्ज will be transferred to this place. But मैंने आपको पहले भी क्या बोला, मैंने आपको बोला कि in saturated system CH3 will not work like a plus I group. Usually मतलब बहुत बेहतर plus I group नहीं है, वो unsaturated system में बेहतर plus I group है. Unsaturated system मतलब मान लो मैं यहाँ पे CH2 positive लगा दो, तो CH2 positive लगाने का मतलब ये system अब unsaturated हो गया. यदि आप देखो तो यहाँ पे hydrogen की कमी है, तो ये unsaturated हो गया. यदि मैं यहाँ पर double bond लगा दू,
तो ये सिस्टम अनसैचुरेटेड हो जाएगा। उस केस में अगेन ये sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन है, ये भी sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन है, देयरफॉर दे आर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कार्बन। तो ऑब्वियसली वो अपनी इलेक्ट्रोनेगेटिव उनकी ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर पुल करेंगे, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी ओर पुल करेंगे तो उस समय ये डेल नेगेटिव चार्ज इस डायरेक्शन में ट्रांसफर होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो यदि आप इस बात को समझे तो मिथाइल ग्रुप वर्क्स लाइक अ प्लस आई ग्रुप एंड द रीजन गिवन इज दिस, कि यहां पे क्या हो रहा है, कुछ अमाउंट में डेल नेगेटिव चार्ज आ रहा है, देयरफॉर द मिथाइल विल वर्क लाइक अ प्लस आई ग्रुप। नाउ देखें, यदि मैं यहां पे मिथाइल के स्थान पे ये ग्रुप बना देता हूं, जो कि लास्ट ईयर मैंने आपको बताया था, इस ग्रुप का नाम है टर्शियरी ब्यूटाइल ग्रुप, और मैं यहां पर एक और बता देता हूं, इस ग्रुप को भी मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था, इस ग्रुप का नाम है आइसोप्रोपाइल ग्रुप विच इज अ एक्सेप्शन। नाउ दिस इज इथाइल ग्रुप एंड ऑब्वियसली दिस इज मिथाइल ग्रुप। यदि कोई कंपैरिजन करने को बोलता है कि विच विल एक्ट लाइक बेटर प्लस आई ग्रुप, तो आप इसको कंपेयर कैसे करेंगे? आप इसको देखो, इधर एक सीएसडी डेल नेगेटिव चार्ज आएगा तो वो चार्ज इधर से इधर ट्रांसफर होगा, इधर भी यहां से ट्रांसफर होगा, इधर भी यहां से ट्रांसफर होगा, तो ओवरऑल द टर्शियरी ब्यूटाइल ग्रुप विल एक्ट लाइक अ बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर टू द आइसोप्रोपाइल ग्रुप, जहां दो जगह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर हो रही है, तो इट विल एक्ट एज लेस बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर टू द टर्शियरी ब्यूटाइल ग्रुप। यदि यहां पर आ जाए आप, तो यहां पर ये जो है ऑब्वियसली एक ही जगह से सपोर्ट आ रहा है CH3 से, तो ऑब्वियसली इट विल एक्ट लाइक अ प्लस आई ग्रुप। पर यदि इस पूरे ग्रुप को मैं एक ग्रुप मान के चलता हूं, तो ऑब्वियसली CH3 और CH2 दोनों मिलके विल बिकम अ बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर टू द सिंगल CH3, क्योंकि यहां पे ये वाला CH3 इस कार्बन पे थोड़ा सा नेगेटिव चार्ज क्रिएट करेगा, इधर सिर्फ 3 हाइड्रोजन से ही नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो रहा है, देयरफॉर इसका ऑर्डर हो जाएगा प्लस आई ग्रुप का, दिस इज बेटर प्लस आई ग्रुप व्हेन कंपेयर टू दिस वन when compared to this one. So you can note it down. Now I have given you a few examples of how to compare a better plus I group with less better plus I group. Although I am saying it again and again, these are experimental data, so not much can be done. Now I have plus I group ki ek main aapko list bata deta hu jo kitabon ke andar usually di hui hai. यदि प्लस आई ग्रुप की लिस्ट देखें तो ओ नेगेटिव इज बेटर देन, ऑब्वियसली ओ नेगेटिव से ज्यादा बेहतर होगा NH नेगेटिव, CH3 टर्शियरी ब्यूटाइल आइसोप्रोपाइल इथाइल मिथाइल टाइटेनियम ड्यूटेरियम और हाइड्रोजन का इफेक्ट जीरो होता है। आप ये जरूर पूछ सकते हैं मैसे कि सर आपने जो है वो कई एग्जांपल्स इससे पहले दिए हैं, उन एग्जांपल को सीरीज में हम कहां पर रखें? देखिए, जो सीरीज मिलती है नॉर्मली जो किताबों में एक्सपेरिमेंटल डाटा के बाद सीरीज रखते हैं वो यही सीरीज है, पर फिर भी आप एक बात समझें कि आप जिस आधार पर मैंने आपको ग्रुप्स की कंपैरिजन बताई है, यदि मान लो आता है तो आप उसी आधार पर कंपेयर कर लेना, इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला फैक्टर, साइज वाला फैक्टर, दीज ऑल फैक्टर्स विल अप्लाई एंड प्ले अ रोल इन दैट केस। दोज ग्रुप्स व्हिच हैज अ फुल नेगेटिव चार्ज विल ऑब्वियसली एक्ट लाइक अ बेटर प्लस आई ग्रुप देन दोज ग्रुप्स व्हिच हैज डेल नेगेटिव चार्ज, जिन पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज है उनकी कंपैरिजन में वो ग्रुप जिन पे फुल नेगेटिव चार्ज है दे विल बिहेव मोर बेटर लाइक प्लस आई ग्रुप। So this is a list of plus I group. Please do note down this list.